आपका कोई पसंदीदा प्लांट एकदम से विलुप्त हो जाता है फ्रेंड गार्डन से, तो बड़ा दुख होता है। लेकिन मुझे इतनी खुशी हुई है ये प्लांट को देख करके, क्योंकि ये बालसम है, गुलमेहंदी। तो ये पहले मेरे गार्डन में बहुत लगा था, लेकिन अचानक से क्या हुआ कि ये एकदम खराब प्लांट हो गए थे और सब चले गए थे, तो फिर सब हटा दिए गए, फिर सारे हटा दिए गए। तो अभी क्या हुआ, गार्डन की सफाई हुई, इसमें इतने ज़्यादा प्लांट्स थे कि ये मुझे दिखा नहीं, लेकिन जब मैंने इसकी सफाई की फ्रेंड, तो ये मुझे प्लांट इतना ही बड़ा दिखा और मुझे इतनी खुशी हुई इसको देख के कि मैंने फिर इसको, ये गिरा हुआ पड़ा था, फिर मैंने इसको ऐसे सपोर्ट दिया और इसको बांध